नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का वाईफाई स्टडी पर। मैं हूं अंकित अवस्थी। आप लोग मेरे साथ देख रहे हैं कोरोना बचाव के लक्षण क्या हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आप सबके वीडियो के नीचे कमेंट्स में पढ़ता रहने की कोशिश करता हूं। मैं जो भी क्लासेस लेता हूं उनके दौरान आप लोग कुछ ना कुछ लिख के भेजते हैं। जितना मेरे पास समय होता है उनको मैं देखने का प्रयास भी करता हूं, कुछ के ऊपर मैं रिएक्ट भी करता हूं, अगले दिन की क्लास में उनकी चर्चाएं भी करता हूं और कुछ बार चीज़ें छूट जाती हैं। इस पूरे वीक मैंने कुछ इस प्रकार के मैसेजेस प्राप्त किए जिसमें बच्चे इस बात को लेकर के बड़े ही असमंजस में हैं, क्योंकि उनमें से बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे ऐसे हैं जो इन दिनों अपने घर में रुके हुए हैं, अपने माता पिताओं के साथ हैं। सभी लोग जो भी सरकार का दिशा निर्देश है उसका पालन करते हुए घर में रह रहे हैं। ऐसी स्थिति में कुछ बच्चों के मैसेजेस ये आते हैं कि सर मुझे काफ़ी दिन से बुखार है, सर मुझे काफ़ी दिन से जुकाम है। इनडायरेक्टली वो ये पूछना चाह रहे हैं कि क्या सर ये कोरोना तो नहीं। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप भी सुने इस बात को और अपने माता पिताओं को, अपने भाई बहनों को और अपने जानने वालों को भी इसे शेयर करें। आज का ये सेशन मैं विशेषकर उन सभी साथियों के लिए लेके आया हूँ जो कि बीमारी से ज़्यादा भ्रम से ग्रसित हैं। भ्रम इस बात का कि क्या बीमारी के लक्षण क्या हैं, कैसे हमें पता चलेगा कि ये मुझे जो सिम्टम दिखाई दे रहा है ये कोरोना का सिम्टम है या किसी और चीज़ का सिम्टम है ना। तो मैं इन सब के बारे में आपके साथ विस्तार से और उस भाषा में चर्चा करूंगा जिस भाषा को हम इस्तेमाल करते हैं एक दूसरे को समझाने में। तो आप अपने माता बहनों को भी अवश्य इसे दिखाएं, अपने पेरेंट्स को भी इसे शेयर करें। बहुत बेसिक बात करते हैं। नंबर एक, जो मैंने आपके लिए स्लाइड बनाई है कि यदि आपको खांसी और बुखार है तो क्या ये कोरोना है। आइए इसके बारे में चर्चा करते हैं, लेकिन चर्चा से पहले हमेशा की तरह मैं आपको बता दूं कि मेरी जो भी क्लासेस अनअकैडमी पर हैं और या फिर कोई भी कोर्स अगर आप अनअकैडमी पर परचेज करना चाहते हैं तो मेरा रेफरल कोड है अंकित10, जिसका यूज करके आप अपनी फीस में 10% का डिस्काउंट पा करके क्लासेस को एक्सेस कर सकते हैं। आइए सवाल को शुरू करें उससे पहले पहला सवाल हम लेके आए हैं कि कोरोना वायरस क्या है। साथियों, कोरोना वायरस, देखिए साइंस का एक बहुत बेसिक टर्मिनोलॉजी होता है। वायरस क्या होता है, बैक्टीरिया क्या होता है। साथियों, साइंस में तो इवन इस चीज को लेकर के भी डिबेट है कि वायरस लिविंग ऑर्गेनिज्म है या नॉन लिविंग है। क्यों? क्योंकि मानव शरीर के बाहर जब ये रहता है तो ये कुछ समय तक जिंदा रहता है। कोई सा भी वायरस हो, चाहे ये वायरस हो, चाहे फ्लू का वायरस हो, चाहे स्वाइन फ्लू का वायरस हो, कोई सा भी वायरस हो, है ना। वायरस जनित जो बीमारियां हैं उनके वायरस जब बाहर रहते हैं तो मेरे प्यारे साथियों, इनके वायरस की खास बात क्या होती है कि ये कुछ समय तक जिंदा रहते हैं, उसके बाद मर जाते हैं और शरीर में आकर के एक्टिवेट हो जाते हैं। कहने का मतलब बाहर जब ये रहते हैं तब तो नॉन लिविंग की तरह रहते हैं और जब अंदर हमारे शरीर में आने लगते हैं तो ये लिविंग की तरह आने लगते हैं। कहने का मतलब क्या हुआ मेरे प्यारे साथियों कि हमारे शरीर में ये जब रहने लगते हैं तो आप लोग जो है वो लिविंग और नॉन लिविंग के केस में ये कंफ्यूज हो जाते हैं कि आप लोग ये वायरस है क्या अल्टीमेटली, है ना। तो लिविंग है कि नॉन लिविंग है, इसको बताने के लिए मैं आपको बताता हूं मेरे प्यारे साथियों। वायरस साइंटिस्ट भी लेकर के कंफर्म नहीं है कि जीवित है कि निर्जीव है। कंफ्यूज नहीं होना है, हम केवल इतना सा मान लेते हैं कि बाहर ये कुछ समय तक जिंदा रहते हैं, उसके बाद ये मर जाते हैं। लेकिन जब शरीर में आते हैं तो हमारे ही जेनेटिक मटेरियल का उपयोग करके और ये पूरी तरीके से शरीर के ऊपर छा जाते हैं, है ना। तो ये सिंपल सी बात है। अच्छा, फिर सबसे बड़ी बात क्या होती है कि सर इस वायरस का, बेसिकली कोरोना वायरस का क्या करेक्टरिस्टिक है, इसकी वजह से सबसे प्रमुख समस्या किस तरह की होती है। तो भाई इसकी वजह से जो प्रमुख समस्या होती है वो सांस लेने में दिक्कत है। देखिए आप लोग तमाम तरह के फीचर्स समझते हैं और मैं एक एक करके उन्हीं फीचर्स के बारे में बात करूंगा कि बुखार अगर है तो कैसा बुखार है, खांसी अगर है तो कैसी खांसी है और कौन से सिम्टम है जिसकी वजह से हम लोग कोरोना वायरस के प्रभाव को माने। मेरे प्यारे साथियों, कुछ बेसिक फीचर हैं, जैसे मैं आपको बताना चाहूंगा यदि आपको सूखी खांसी है। कैसी खांसी? सूखी खांसी। अब सवाल बनता है सर ये सूखी खांसी कैसी होती है। जैसे आपने खांसा, खांसने के बाद आपने अगर मुंह पर हाथ लगाया या हाथ के स्थान पर कभी आपने रुमाल लगाया तो उस रुमाल के अंदर किसी भी प्रकार का कोई चिपचिपापन नहीं आया, कोई बलगम नहीं आया, आपने कुछ थूका नहीं, है ना। तो ये सूखी खांसी होती है। अच्छा, सूखी खांसी भी कैसे हो बच्चों? लगातार हो। अब लगातार का मतलब क्या है? देखिए बीच बीच में तो कई बार धांस लग जाती है अपन को तो भी खांसी आ जाती है ना, उसमें भी कफ नहीं आता। लेकिन ऐसे मतलब थोड़े थोड़े समय के अंतराल पे खांसी आ जा रही है तो नंबर एक, ऐसी स्थिति हो एक केस तो देखिए ये चीज याद रखिएगा, कौन सी परिस्थितियों में आपको कोरोना वायरस का चेकअप कराना चाहिए
उन बातों को समझिए, है ना। दूसरी बात क्या है, दूसरी परिस्थिति को आप ऐसे ध्यान रखिएगा कि अगर आपको बुखार है, अब बोले सर हमको कैसे पता कि ये जो बुखार है ये कोरोना का बुखार है। तो देखो बच्चों, पहले सूखी खांसी देखनी है आपको, है ना। सूखी खांसी के बाद फिर फीवर देखिए। फीवर का भी मैं आपको बताता हूं, सामान्यतः ऐसा कहते हैं कि इंसान के शरीर का जो टेम्परेचर है वो 37 डिग्री 8 के आसपास होता है, सेंटीग्रेड 37.8 डिग्री के आसपास होता है ना बच्चों। अगर ये टेम्परेचर, और फॉरेनहाइट में अगर हम बात करें तो 100 फॉरेनहाइट के बराबर होता है ना। अगर ये टेम्परेचर बढ़ करके 102 से 104 तक चला जाए, यानी शरीर गर्म हो जाए। अब आप कैसे पूछेंगे सर शरीर कैसे गर्म होता है, तो देखिए आपको भी पता चल जाता है फीवर आने का, आपकी छाती, आपके पीठ ये गर्म हो जाते हैं, है ना। इनको देखिएगा। तो पहला फीचर सूखी खांसी, दूसरा फीचर आपके तेज बुखार, तीसरा फीचर आपके शरीर में आपको अगर थकान का महसूस होने लगे। थकान महसूस होने से मतलब है आप जो काम पहले भी करते थे अगर आज भी उसे कर रहे हैं और उसको करने में आपको थकान, शरीर टूट रहा है, बैठा नहीं जा रहा है, आपको लग रहा है कि मैं थक गया हूं, ऐसी कोई फीलिंग आ रही है, तो तीसरा फीचर जो हो गया आपके लिए वो क्या हो गया, थकान का फीचर। ठीक है बच्चों। अच्छा, और जो चौथा फीचर है जो आप लोगों को मान लेना चाहिए वो क्या है, अगर आपको खाने के बाद डायरिया हो जाए। अब डायरिया क्या होता है, मतलब आपने कुछ खाया और आपको लूज मोशंस शुरू हो गए, तो ऐसी स्थिति अगर आपके साथ बनती है, ध्यान से समझना, ये ऐसा देखिए सामान्यतया जिनके इन दिनों, क्योंकि अभी क्या मौसम चेंज हो रहा है, बहुत सारे स्थान ऐसे हैं, जैसे राजस्थान में अभी बहुत सारे स्थान ऐसे हैं जहां रिसेंटली बारिश आके गई है ना। तो वहां मौसम चेंज हुआ तो खांसी जुकाम होना नॉर्मल बात है भाई। सीजन चेंज जब होता है ना बच्चों, तो हमारा शरीर उसके साथ अकोमोडेट करने के लिए, मेरे प्यारे साथियों, आपका शरीर जो है ना, जब जैसे मान लीजिए हम बहुत समय से गर्मी में रह रहे थे, तो सर्दी में जैसे ही जाते हैं तो जुकाम खांसी होती है ना, क्योंकि शरीर एकदम एलर्जी के साथ एडजस्ट नहीं कर पाता और रिएक्ट कर देता है। ऐसे अपन बहुत दिनों से सर्दी में रह रहे थे, बीच में अचानक गर्मी आ गई, आप लोगों ने घर में पंखे चला लिए होंगे, पंखों के ऊपर रखी हुई डस्ट जो है वो आपके नाक में चली गई होगी, जिससे आपको जुकाम खांसी हो गई होगी, है ना। तो ऐसे फीचर अगर आते हैं तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, खांसी जुकाम नॉर्मल चीज है। लेकिन खांसी जुकाम के साथ साथ बुखार आ रहा है, लूज मोशंस हो जा रहे हैं, है ना, अगर ऐसी चीजें आपको दिखाई देने लगे, तब जाकर के आपको सलाह लेने की आवश्यकता है। कंफर्मेटिव टेस्ट तो किट के माध्यम से होता है। ये वो फीचर हैं जिनमें कहियो के दिमाग में ये डाउट बना हुआ है कि सर मेरे को खांसी हो रही है, लोग कोरोना कोरोना चिल्ला रहे हैं, क्या मुझे कोरोना हो सकता है क्या। नहीं, ये तो मैंने बीमारी के लक्षण बताए। अब मैं आपको दूसरा एक और करेक्टर बताता हूं, इसके बाद भी कोरोना को कैसे पहचाने उसके अंदर अगर मैं आपको बात बताऊं तो एक चीज आपको और देखनी होगी, और वो क्या है, साथ में ये चीज भी ध्यान रखना कि आपकी नाक भी बहेगी, जैसे जुकाम के अंदर नाक बहती है ना, ऐसे नाक बहने लगेगी, है ना। अच्छा, एक बात और मैं बताता हूं, आप अपने आसपास सराउंडिंग में जरा देखिए, याद करिए, पहचानिए कि क्या आप किसी ऐसे व्यक्ति से मिले जो बाहर से आया हो। अब बाहर से मतलब विदेश से आया हो। अगर आपको ऐसा कोई व्यक्ति याद आ जाए और फिर आपको ऐसे फीचर आने लगे तो आप दिखा सकते हैं। फिर आप पूछेंगे सर अब मुझे क्या पता, मैं जिससे मिला था वो तो बाहर से नहीं आया, लेकिन उसके घर में कोई बाहर से आया हो। मैं डेफिनेटली, अगर आपको ऐसा लगता है कि आप किसी ऐसे अनजान व्यक्ति से मिले हैं जिसके बारे में आपको नहीं पता कि वो बाहर से आया था या फिर उसके जानने वाला कोई बाहर से आया था, तो निश्चित ही आपको अपने बारे में डॉक्टर से सलाह लेने की आवश्यकता है। लेकिन फिर भी मैं आपसे यही कहूंगा कि डॉक्टर से सलाह लेते समय भी आप अपने आप को इतना सक्षम रखिएगा कि ये बीमारी ऐसा नहीं है कि एक बार हो गई तो बस अब चले गए हम, ऐसा नहीं है। आप डॉक्टर को बताइए, डॉक्टर आपसे कहता है कि आप आइसोलेट हो जाइए। आइसोलेट होने का मतलब समझते हैं आप, आइसोलेट होने का मतलब साइंस का टर्म है, आप एकदम विलगित हो जाइए, अकेले हो जाइए। बोल सर हमको अकेला क्यों करवाते हैं, क्या हम चीखने वाले हैं, चिल्लाने वाले हैं? नहीं, आइसोलेट इसलिए कहते हैं ताकि आपकी वजह से आपके अन्य परिवारजन जो हैं वो उस बीमारी की ग्रसित में ना हो, उसके शिकार ना बने, और जिनको आप जानते हैं वो उसके शिकार ना बने। इसलिए औरों की सुरक्षा करना जो है वो आपको आइसोलेट रखने का तरीका है। ठीक है, ऐसी बीमारियां जो कम्युनिकेबल डिजीज होती है, एक से दूसरे में फैलती हैं, उनके लिए आइसोलेशन तरीके को अपनाया ही जाता है। ये कोई बहुत बड़ा वो नहीं है बेटा, है ना। तो इस बात को भी आप समझ के चलिएगा। फिर हमारे दिमाग में क्या सवाल बनता है, सवाल बनता है सर क्या, जैसे मान लो कि मैं किसी से कल परसों मिला था। अच्छा, एक चीज और मैं बताता हूं आप लोगों को, है ना, आप में से कुछ लोगों के दिन में ये वहम बैठ जाता है
कि भाई खांसी जुकाम होने हो गई है मुझे, और मैं तो कल ही उस आदमी से मिला था और आज मुझे खांसी जुकाम हो गई है। साथियों, ये सारी जो रिकॉर्ड मैं लेके आया हूँ, ये मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल, मेरा टेलीग्राम चैनल है जीके बाई अंकित अवस्थी सर, है ना, इस पे मैं आज ही डाल दूंगा। यही है मेरा टेलीग्राम चैनल जीके बाई अंकित अवस्थी सर। इस पर मैं आपको ये पूरे क्वेश्चन आंसर डालने वाला हूँ। ये सारे क्वेश्चन आंसर मैंने डब्ल्यूएचओ की वेबसाइट से बनाए हैं, है ना। डब्ल्यूएचओ ने ये सारी बातें शेयर की हुई हैं, भारत सरकार भी इन चीजों को शेयर कर रही है। तो मैं भी आपको, क्योंकि हम और आप मिलकर के रोजाना बातचीत करते हैं, तो मैं इन चीजों को आप तक पहुंचाने का प्रयास कर रहा हूं, है ना। फिर आप पूछेंगे सर कोरोना वायरस के लक्षण कैसे विकसित होते हैं, मतलब मुझे कल किसी से मिला था, आज हो गया होगा क्या? नहीं भाई, अगर कोई भी फीचर है, इसका मानना है कि ये 5 से लेकर के 14 दिन के अंदर अपने लक्षण दिखाता है। मतलब अगर आपको बीमारी की कोई भी बात पता चलती है तो 5 से लेकर 14 दिन के अंदर जाकर के आपको इसके लक्षण पता चलते हैं, ठीक है। तो एकदम इमीडिएट पैनिक करने की इसमें आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है। अच्छा, अब बात बनती है, सर अगर किसी को कोरोना हो गया तो क्या फिर वो, मतलब जैसा सुनने में आता है इतने लोग एक्सपायर हो गए, वो मतलब मर जाता है क्या? क्या होता है उसके साथ? मेरे प्यारे साथियों, इसमें, इस बीमारी के अंदर जिनको कोरोना पॉजिटिव हो गया, यानी कंफर्म हो गया टेस्ट के माध्यम से, आपको लक्षण दिखे, आप हॉस्पिटल गए, आपने हॉस्पिटल में अपना चेकअप करवाया, चेकअप के रिपोर्ट के अंदर आ गया कि हाँ आप कोरोना पॉजिटिव हैं, अर्थात आपको कोरोना का प्रभाव है। अब ऐसी स्थिति में भी अगर आपसे ये पूछा जाए कि सर अगर मुझे बीमारी हो गई तो क्या मैं बच तो जाऊंगा? भाई, इस बीमारी का 80% रेशो है स्वस्थ होने का, 80% चांस है कि आप बच जाएंगे। फिर आप पूछते हैं सर फिर जो 20% है उसके अंदर क्या होगा? मेरे प्यारे साथियों, 20% भी वो लोग हैं जिनके शरीर में ऑलरेडी कोई ऐसी बीमारी थी जो कि शरीर के लिए बहुत हानिकारक थी, जैसे वो अस्थमा के पेशेंट थे, या फिर उनको पहले से ही टीबी था, या फिर उनको मधुमेह यानी डायबिटीज था। ऐसी कोई बीमारी जिनका प्रभाव पहले से उनके शरीर को कमजोर करने में हो चुका था, अगर ऐसी कोई बीमारी है तो फिर चिंता करने की आवश्यकता थोड़ी सी बनती है, लेकिन मेडिकल साइंस है ना, उस पर विश्वास रखिए। अच्छा, फिर एक बात बनती है, सर इसका रेशो क्या है? मेरे प्यारे साथियों, 6 में से 1 मरीज व्यक्ति जो है उसके ऊपर जाकर के ये नकारात्मक प्रभाव दिखाती है, ठीक है। तो ये आप इस प्रकार से इसे देखते हुए चलिए। फिर बनता है, सर इसकी वजह से प्रभावित कौन होता है ना। बहुत सारी मिथ्याएं फैलती हैं। क्या होता है कि भाई, तो मेरे प्यारे साथियों, अब तक की जो रिपोर्ट आई है ना, उसके अंदर सबसे ज्यादा बात ये निकल के आई है कि 50 वर्ष से अधिक उम्र के जो लोग हैं जिनका इम्यूनिटी सिस्टम कमजोर है, वो इस बीमारी के अधिक शिकार बने हैं। ये एक जनरल परसेप्शन निकल के आया है। अच्छा, फिर सवाल बनता है, सर मैं कोरोना से बचने के लिए मैं क्या करूं, क्योंकि मैं रोजाना आपकी बातें सुनता हूं। तो देखिए साथियों, एकदम सिंपल सी बात है कि ये कोरोना फैल कैसे रहा है। वही बार बार मैं आपको बताता हूं, बचने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सोशल डिस्टेंसिंग रखनी है, ताकि किसी और को अगर हो रखा हो तो वो आप तक ना पहुंचे। और से आप तक कैसे पहुंचता है? उसके छींकने से, उसके खांसने से, जो पानी की फुहारें निकलती हैं मुंह में से, वो 1 मीटर दूरी तक ट्रेवल करके जमीन में गिर जाती हैं। फिर सवाल बनता है, क्या सर ये हवा से भी फैलता है क्या? है ना। तो आप समझिए इस बात को कि अगर बीमारी है तो इस बीमारी से बचाने के लिए आप अपने आप को स्वस्थ रखिए, स्वच्छ रखिए। कैसे? आप अपने आप को थोड़ा डिस्टेंस पे दूसरों से रखिए, किसी अनजान व्यक्ति से मत मिलिए, है ना। और अगर कोई खांस या छींक रहा है तो आप उसको अपने आप से दूर, 1 मीटर कम से कम दूर रखिए। ये सिंपल सिंपल से प्रोसेस है जिनको आप करते रहें। सरकार जो आपको आंकड़े दे उनके ऊपर विश्वास करिए, उनको मानिए और उनके अकॉर्डिंग काम करिए, ठीक है बेटा। चलिए, इसके अतिरिक्त सर एक बात बताइए कि जो दूसरे देश से लोग आए हैं उन्हें क्या करना चाहिए? सिंपल सी बात है, अगर आप बाहर से चल के आए हैं या आपके जानने वाले कोई भी बाहर से चल के आए हैं तो वो 14 दिन तक, क्योंकि मैंने आपसे कहा ना 5 से लेकर 14 दिन तक ये वायरस अपना प्रभाव दिखाता है। अगर उनको लक्षण दिखते हैं तो 5 से लेकर 14 दिन तक वो खुद को एक कमरे में बंद रख करके, मतलब किसी और से ना मिले, क्योंकि अगर उनकी वजह से, क्योंकि जब तक वायरस ने लक्षण नहीं दिखाए थे उस बीच में वो लक्षण कहीं और चले गए तो नुकसानदायक हो सकते हैं। ऐसी स्थिति में उन्हें अपने आप को अकेले रखना चाहिए, और अगर उनको कोई भी लक्षण जो मैंने बताए ऐसे दिखते हैं तो उन्हें डॉक्टर से मिल लेना चाहिए, चिकित्सकीय सलाह लेनी चाहिए, और जैसी मेडिकल सुविधाएं मिले उसके हिसाब से उन्हें टेस्टिंग करा लेनी चाहिए। सर क्या मुझे इसकी वजह से चिंता करनी चाहिए, कोविड-19 की वजह से? भैया एक बात बताइए, आपकी चिंता से अगर समाधान हो सकता है तो चिंता अवश्य करिए।
चिंता आपको समाधान नहीं दे रही है। हाँ, लेकिन अगर चिंता करने से आप सतर्क हो जाते हैं तो जरूर करिए, मैं तो कहूंगा बिल्कुल करना चाहिए। क्यों भाई? क्योंकि इससे आप सतर्क हो रहे हैं, आप चेतावनी के रूप में इसे ले रहे हैं कि कोविड 19 का प्रकोप है। और इस बात को मान करके अगर आप घर में बंद हैं, आप अपने आप को होम बिल्कुल घर के अंदर बंद चारों दीवारी के अंदर परिवार के साथ रखे हुए हैं, तो ये सकारात्मक चीज है। लेकिन आप इससे पैनिक बिल्कुल भी ना करें मेरे प्यारे साथियों। आप में से बहुत सारे विद्यार्थी मुझे इस समय ये भी मिल रहे हैं जो इस चीज को लेकर चिंता में हैं कि सर अब हमारा क्या होगा, हमारे एग्जाम्स होंगे या नहीं होंगे। साथियों, मैं ये मानता हूँ, मतलब एक बहुत बड़ी पंक्ति है जिसको मैं आत्मसात भी करता हूँ। महाभारत की पंक्ति है जिसको लोग कहते हैं, ट्रांसलेशन में आपको बताता हूँ, कि जो महाविध्वंस होता है वो नव निर्माण के लिए अंकुर होता है। यानी कि जितना बड़ा नुकसान, उससे नव निर्माण भी उतना ही खूबसूरत होता है। तो मेरे प्यारे साथियों, मैं ये तो नहीं चाहता कि ये महाविध्वंस बने, लेकिन आप इससे निराशा में ना जाएं। जो भी परेशानी है ये टल जाएगी। जैसे ही ये टलेगी, हम फिर से खड़े हो जाएंगे और हम फिर से अपने आप को दुनिया के सामने लाके दिखाएंगे कि देखिए हम क्या क्या कर सकते हैं, हम हिंदुस्तानी, देखिए हम क्या कर सकते हैं, है ना। तो बिल्कुल भी निराश होने की आवश्यकता नहीं है। बी पॉजिटिव और अपने चारों तरफ पॉजिटिव एनवायरनमेंट रखिए। लोगों को बताइए कि एक परेशानी की घड़ी है, निकल जाएगी, फिर निकल जाएगी, फिर हम उठ खड़े होंगे, फिर हम अपने नए मुकाम हासिल करेंगे, आपकी परीक्षाएं भी समय पे हो जाएंगी, है ना। तो अपने अंदर से बिल्कुल सकारात्मक हो जाइए बेटा, है ना। अच्छा, और सरकार जो निर्देश दे उनको पालन करिए। अच्छा, आप में से कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको ना, मतलब अपन गलत शब्द में इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि झोला टाइप डॉक्टर। वो क्या कह देते हैं, झोला छाप डॉक्टर कह देते हैं कि भाई एंटीबायोटिक खाते रहो। तो भाई मेरे, एंटीबायोटिक खाने से कोविड 19 का फर्क नहीं पड़ता। कोरोना वायरस है, एंटीबायोटिक बैक्टीरिया के इन्फेक्शन के लिए खाया जाता है, ठीक है। तो कोरोना वायरस से बचने के लिए आप एंटीबायोटिक ना खाएं, क्योंकि वायरस पर एंटीबायोटिक फायदा नहीं पहुंचाते हैं। एंटीबायोटिक बैक्टीरिया के इन्फेक्शन से बचने के लिए खाया जाता है। तो आप ऐसा कोई भी कार्य ना करें, ठीक है। तो ये आप लोगों को समझ में आने की आवश्यकता है। सर क्या कोई इसका टीका, दवा, उपचार कोई भी अभी तक निकली है? देखो बच्चों, टीका बनने से पहले उसका क्लिनिकल ट्रायल होता है। टीका बनना मतलब आपके शरीर में कोई भी एंटीबॉडी डाल दिया जाएगा, जिसकी वजह से वो आने वाले उससे लड़। देखो, मैंने आपको पहले भी समझाया था, वैक्सीनेशन के अंतर्गत क्या होता है कि आपके शरीर में वही वाला जो वायरस है जिसकी वजह से आपको लड़ाई लड़नी है, वो आपके शरीर में डाला जाता है। वो वायरस बिल्कुल मृत अवस्था में, जीर्ण क्षीण अवस्था में आपके शरीर में डाला जाता है, जिससे कि वो आपके शरीर के अंदर एंटीबॉडी जनरेट करवाए। और जब एक बार आपके शरीर में एंटीबॉडी उसके खिलाफ बन जाएंगे, और कभी रियल में बहुत बड़े वाले वायरस का अटैक होगा, कोरोना वायरस का बड़ी संख्या में अगर अटैक होगा, तो आपका शरीर उससे लड़ पाएगा। लेकिन सोच के देखिए, अगर ये चीज फेल मार जाए तो आपके शरीर में जिस वायरस को घुसाया वही वायरस आपको बीमार कर दिया, तो ऐसी स्थिति में जो भी मेडिकल एजेंसीज होती हैं या फिर कोई देश की मेडिकल संस्थाएं होती हैं, वो इतना जल्दी इसको डेवलप नहीं करती हैं। डेवलप से मतलब हुआ, पहले इसका क्लिनिकल ट्रायल करती हैं, मतलब लोगों के ऊपर अलाउ करके देखती हैं कि इसका क्या प्रभाव पड़ा, इसका कितने दिनों में क्या प्रभाव दिखाई दिया, तब जाकर के सरकार इन्हें अनुमति देती है, कहीं इसका कोई नेगेटिव इंपैक्ट ना हो जाए। अदरवाइज बीमारियां भी फैल सकती हैं, पता चले कोई नई बीमारी आपके शरीर में आ गई, है ना। तो इस चीज से हमको पता होना चाहिए। सर क्या मुझे, हाँ ये बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि सर क्या मुझे मास्क लगाना चाहिए क्या? मैं देखता हूं कि बहुत सारे विद्यार्थी या फिर बहुत सारे लोगों को मैं मास्क लगाए अपने सराउंडिंग में देखता हूं। देखिए, दो सिंपल सी बातें हैं, मैं आपको बताता हूं मास्क किन को लगाना चाहिए। देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये है कि बोले जो आदमी किसी और को नुकसान पहुंचाने जा रहा है, तो भैया उसको मास्क लगाना चाहिए। देखिए, सच्चाई तो ये है कि अगर कोई कोरोना संक्रमित है, जिसका पता चल गया कि हाँ, अब संक्रमित नहीं भी है, तो जो मैंने अभी फीचर बताए, खांसी है, जुकाम है, बुखार है, ऐसे व्यक्ति को अपने मुंह के आगे मास्क लगा लेना चाहिए, जिससे कि वो और लोगों तक अपना संक्रमण ना फैलाए। और आपको मास्क तब लगाना चाहिए जब आप किसी ऐसे व्यक्ति के समक्ष हैं जिसने इस तरह की हरकतें की, यानी उसने खुले में छींक दिया, उसने खुले में खांस दिया। यदि आप उसके सराउंडिंग में है तो आपको मास्क लगाना चाहिए। इन जनरल, अब जैसे आप देखते होंगे, बहुत सारे लोग सड़क पर वॉक कर रहे हैं और वॉक करते करते मास्क लगा के घूम रहे हैं। गलत है लगाना, सीधा गलत है। क्यों गलत है भाई? गलत इसलिए है क्योंकि कोरोना वायरस हवा में बह के नहीं जाता है। ये केवल जैसे आपके सामने किसी ने छींका, छींकते ही 1 मीटर अधिकतम गया, ड्रॉपलेट है पानी की जिसके ऊपर वो सवार होके गया है। छींका, छींकते ही पानी वजन के साथ नीचे बैठ गया, वो हवा में नहीं उड़ रहा है। अगर हवा में उड़ता तो फिर लॉकडाउन का भी कोई मतलब नहीं रह जाता मेरे भाई।
अगर ये हवा में उड़ता तो फिर क्या मतलब रह जाता, बताइए आप ही सोच के। फिर तो लॉकडाउन भी क्या करना, फिर तो मरने के लिए छोड़ दो। ये हवा में नहीं बह रहा है, तो खुले में अगर आप हैं तो मुंह ढकने से कुछ नहीं है। हाँ, किसी ऐसे व्यक्ति से मिल रहे हैं जैसे आपको पता ही नहीं है, किसी व्यक्ति के बीच पीछे आप मतलब साथ मिलने गए, आपको पता ही नहीं है कि उसको क्या होगा, आप प्रिकॉशनरी मुंह पर रखने के लिए कुछ लगा लीजिए, है ना। लेकिन पूरे टाइम मास्क लगा के घूम रहे हैं, कोई मतलब नहीं है। घर में मास्क लगा के घूम रहे हैं, कोई मतलब नहीं है। अगर आपके घर में कोई संक्रमित है तो आप मास्क लगाइए ताकि आप तक वो बीमारी ना पहुंचे। आप संक्रमित हैं तो मास्क लगाइए। हमारे देश में वैसे ही मास्क की बड़ी किल्लत है। आप देखते होंगे कई पुलिस वाले, कई सिक्योरिटी वाले ये मास्क लगाए घूम रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये किसी ना किसी से मिल रहे हैं, इन्हें पता ही नहीं है कि किसके क्या लक्षण हैं। ऐसी स्थिति में इनका मास्क लगाना वाजिब है। लेकिन आप अगर कहीं भी घर के बाहर, घर के अंदर टहल रहे हैं, मास्क लगा के घूम रहे हैं, तो ये केवल और केवल संसाधनों की बर्बादी है। ऐसा ना करें, ठीक है। अच्छा, फिर एक सवाल पूछा जाता है सर कि कितने दिन में लक्षण दिखाई देते हैं। इसको इंक्यूबेशन पीरियड कहते हैं। मैंने आपसे कहा कि 5 से लेकर 14 दिन के अंदर आपको इसके लक्षण दिखाई दे जाते हैं। बड़ा सिंपल सी है। अच्छा, मुझे क्या नहीं करना चाहिए? देखिए, आपको भी मालूम है कि अगर आप स्मोकिंग करेंगे तो आपको वैसे ही, क्योंकि सबसे ज्यादा प्रभावित क्या होते हैं इसमें, लंग्स प्रभावित होते हैं, फेफड़े प्रभावित होते हैं। तो फेफड़े पहले ही प्रभावित हैं, आपने उसके अंदर धूम्रपान और कर लिया तो वो दिक्कत की बात है। आपको बहुत बार मास्क नहीं बदलना चाहिए, कोई मतलब नहीं है। आपको एंटीबायोटिक्स नहीं खानी चाहिए, क्योंकि एंटीबायोटिक खाने से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। एंटीबायोटिक बैक्टीरिया के लिए होती है। आपको किसी पब्लिक प्लेस पे नहीं थूकना चाहिए, सफाई के लिए भी नहीं थूकना चाहिए, और इसलिए भी क्योंकि ये ट्रांसमिट ही थूक के थ्रू, छींक के थ्रू करता है, तो ऐसा कार्य ना करें। फिर सवाल बनता है क्या कोविड-19 हवा से फैलता है? मैंने आपसे कहा कि ये हवा से नहीं फैलता है। इस बात को भी आप सकारात्मक रूप से मान के चलें। सर, क्या किसी क्षेत्र से पैकेज प्राप्त करना सुरक्षित है? नहीं साथियों, इसका कोई भी पैकेज सुरक्षा कहीं भी करने के लिए आपको जाने की आवश्यकता नहीं है। मेरे प्यारे साथियों, मेरा टेलीग्राम ग्रुप है जीके बाई अंकित अवस्थी सर, जिस पर आप मुझसे जुड़ सकते हैं। ये पूरा की पूरा डॉक्यूमेंट मैं आपको यहाँ पर अभी शेयर कर देता हूँ। आप भी इसे अपने जानने वालों से शेयर कर दें, जिसमें मैंने बहुत सारी बातें आप लोगों के लिए लिखी हुई हैं। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें, अपने घर वालों को अपने साथ साथ सुरक्षित रखें। आप सबका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद साथियों।